कीर्तन जय। Allah
हुसैन के बदन में फातिमा का भरा घर उजर गया। खड़े के खैमे के देवरे पलंगे पा खामोशियों से ही पूछो, इन आंसुओं से ही पूछो, बड़े जुल्म राहों में सहती रही है, यतीमी के ताने ये सहती रही है। नहीं मारे जालिम तमाचे से, न कर इसका दुश्वार जीना, बहुत रो चुकी है सकीना। सफर में ये सोई न जिंदा में आकर, उजाला किया है यहाँ दिल जलाकर, पदर से जो बिछड़ी है आशूर को, सुकून पा सकी फिर कभी ना, बहुत रो चुकी है सकीना। मिला दाश्त में जब की बाबा कलाशा, लिपाट के पदर से किया खूब गिरिया, वहाँ पहुँची जैनब तो शह ने कहा, सुला दो इसे जाके बहना, बहुत रो चुकी है सकीना। रसन दे गई है निशानी गले पर, है पेशानी जख्मी जो खाए थे पाथर,
निशा है तमाचों के रुख सारे पर, मसाइब से जख्मी है सीना, बहुत रो चुकी है सकीना। कभी आपने बाबा के खातिल से डर कर, कभी रोई जिंदा की तन्हाइयों पर, कभी बोली ज़ैनब कि अब घर चलो, हुआ एक बरसे के महीना, बहुत रो चुकी है सकीना। क़यामत की एक रात ऐसी भी आई, खजाने सकीना को लोरी सुनाई, कहाँ रो के सजाद ने फूपी कि अब रोएगी फिर कभी ना, बहुत रो चुकी है सकीना। जो खबरे सकीना पे रोते थे कैदी, तो उन रोने वालों से बानो ये कहती, अभी थक के सोई है जिंदान में, जगाना इसे आप कोई ना, बहुत रो चुकी है सकीना। رحم الله من قرأ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤتي حقه المجتهدون الذي ينجي الصالحين وغياث المضطر المستكين مرجع الهاربين يؤمن الخائفين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على حبيب إله العالمين شفيع المذنبين سيد المرسلين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من أول اليوم إلى قيام يوم الدين
अम्मा बाद फ़कत قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات پڑھیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قابل احترام حاضرین کرام سامعین نظام سوگواران سید الشہداء ماتم داران مظلوم کرب و بلا جس آئے کریمہ کو سرنامہ سخن قرار دیا پڑھتا صلوات پڑھیں آپ آئیے قرآن مجید میں صاف و صریح اعلان قدرت کا ارادہ ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے یہ اعلان ایسا نہیں ہے کہ جب ادیان عالم آتے چلے گئے تب کیا گیا ہو یہ اس کا ارادہ ہے یہ روز ازل سے اعلان ہے کہ اس کے نزدیک دین اسلام ہے اسلام کی خوبیاں سارے ادیان کو دیکھ لیجئے اور اسلام کی خوبیوں کو دیکھیے اسلام کی خوبیاں کس حد تک ہیں یہاں صرف عبادت کے مسائل نہیں بتائے گئے ہیں اور دوسرے مذاہب میں صرف عبادت ہی عبادت کا نام دین رکھ دیا گیا ہمارے وہاں تو پڑوسیوں کے بھی کیا حق ہوتے ہیں جانوروں کے کیا حق ہوتے ہیں رات میں کیا کرنا ہے بازار میں کس طریقے سے جانا ہے گھر میں ہمیں بچوں کے ساتھ کس طریقے سے رہنا ہے اہل خانہ کے ساتھ کس طریقے سے زندگی گزارنا ہے سارے نظام حیات کو اسلام نے اپنے دائرے میں لے لیا ہے کوئی چیز ایسی نہیں ملے گی کہ جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ نہیں اس کے بارے میں تو دین نے نہیں بتایا تھا دین نے تمام چیزوں کے بارے میں گفتگو کی اور آج کے مجلس میں الحمدللہ مومنین کرام کے ساتھ ساتھ خطبہ حضرات اور پھر مولانا اطہر عباس صاحب قبلہ مرحوم جنہوں نے کئی سال تک یہاں پہ عشاء پڑھا تھا ان کے فرزند بھی یہاں پہ اور یہ بھی دیکھتے جائیں کہ کچھ چیزیں مجلسوں کے ساتھ ایسی ہوتی ہیں کہ نہ جانے کون کون آ جاتا ہے ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا یہ مجلسوں کا کرم ہے اور صرف یہی فیض ہے یہ ایسی جگہ ہے کہ ہم جہاں بڑے اطمینان کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ ہم وہاں پہ بیٹھے تھے جو کائنات کی مقدس ترین بزم تھی فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں اطمینان کے ساتھ کہہ سکتے ہیں یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کیونکہ آپ کسی بھی مسجد کے بارے میں ارباب ولا تشریف فرمائیں آپ کسی بھی مسجد کے بارے میں نہیں کہہ سکتے کہ آپ وہاں پہ جائیے تو آپ جب نماز پڑھ رہے ہوں گے تو ایسے عالم میں معصومین بھی ہوں گے کیونکہ معصوم کسی غیر معصوم کے اقتدا میں آ ہی نہیں سکتا تو یہ کیفیت وہاں بیان نہیں کر سکتے حج کے درمیان صرف یہ کیفیت ہے کہ امام آتے ہیں مگر کب کس طواف میں تھے وہ ابھی کیفیت نہیں معلوم صرف یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پہ آپ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ ہم وہاں پہ بیٹھے تھے جہاں مادر حسین تشریف فرماتے ہیں ایک مطلب مل کے صلوات پڑھیں آپ حضرات اسلام دین خوبیاں کا دین اچھائیوں کا دین کمالات کا دین ارتقاء کا دین توفیق کا دین
शराफत का दीन, शुजाहत का दीन, कमाल जिसका अहाता किए हों वो दीन, और इस दीन में आने के बाद ये भी देखें जो जितना ज़्यादा दीनदार बनता जाता है माशरे में उसकी उतनी ही इज्जत बढ़ती चली जाती है। ये भी कैफियत देखें जो जितना ज़्यादा दीनदार बनता चला गया, लेकिन इस दीन के लिए शर्त है, इस दीन के लिए शर्त जो रखी गई है सिर्फ कलमा पढ़ लेना नहीं, इस दीन के लिए जो शर्त है सिर्फ दाढ़ी बड़ा बड़ी कर लेना नहीं, इस दीन के लिए शर्त जो रखी गई सिर्फ कुरान पढ़ लेना नहीं, इस दीन के लिए शर्त ये रखी गई कि आप इंसान कामिल हैं कि नहीं। इस्लाम इंसान को इंसान बनाने आया है, इस्लाम ने इबादत का जो हुक्म दिया तो इसके पीछे भी राज नहा था कि इबादत के साथ साथ इंसान बनिए, ऐसा ना हो कि मस्जिद से निकले तकब्बुर में डूबे हुए, अब निकले जा रहे हैं हमसे बड़ा नमाजी कौन, हम तो नमाज पढ़ के आ रहे हैं इनको देखिए। इस्लाम ने यही चीज़ मना की थी कि आपको नहीं मालूम कि वो किस आलम में है, हो सकता है वो मंजिले इर्तका पे हो सकता है वो मंजिले इर्तका पे हो, और हम नमाज पढ़ के भी रिया की मंजिल में आ चुके हों, क्योंकि तमाम चीज़ ऐसी है कि इबादत भी करते जाएं तो हमारे अंदर खुलूस भी हो, खुशू भी हो, खुशू भी हो, और इसी तरीके से हर इबादत के लिए हमें ये बताया गया कि जब आप इबादत को अंजाम दें तो आपकी इबादत में खुलूस होना चाहिए, दिखावा नहीं, दिखावे से इबादतों का मेयार चला जाता है। एक इबादत मगर ऐसी है जिसके बारे में हुक्म दिया गया कि यह सवाब की ऐसी मंजिल है कि वो वहाँ पे लेके जाएगी जहाँ पे इंसान कमाल तक पहुँचता है, पूरी तवज्जो, वो सिर्फ ये मंजिल है फर्श अज़ा पे आना, मन बकाल अल हुसैन, आओ अब का आओ तबा का जो हुसैन पे रोए या रुलाए या रोने वालों से सूरत बनाए। एक मतलब मिलकर सलवात पढ़ा बजा, सिर्फ यहाँ पे ये कैफियत आ रही है, अगर अश्क नहीं आ रहे हैं दूसरी चीज़ों में नहीं सवाब मिल सकता, कि आप अगर नमाज नहीं पढ़ रहे सिर्फ नमाजियों वाली हरकत करते हैं तो नमाज का सवाब मिल जाएगा, नहीं, यहाँ ये कैफियत है फर्श अज़ा पे आने के बाद। दीन इस्लाम, लेकिन दीन की इब्तिदा रखे अव्वल दीन मारफत, अव्वल दीन क्या है, क्योंकि हर तरफ तो दीन का शोर है, सब दीनदार, लेकिन मौला अली रसूलुल्लाह फरमाते हैं अव्वल दीन मारफत, अव्वल दीन उसकी मारफत है, खुदावंद आलम की मारफत, और जब उसकी मारफत आपको हासिल हो जाएगी तब इबादत में लुत्फ आएगा। जितना ज़्यादा इंसान मारफत की हदों से करीब होता जाएगा उतने ही ज़्यादा उसके अंदर शौक़ इबादत पैदा होगा, जब वो समझ जाएगा कि हमारा रब अरहमुर रहमीन, हमारा रब अहसनुल खालिकीन, हमारा रब अला कुल्ले शैन कदीर, मगर हमने देखा कि वो हर शय पे कादिर होने के बाद हमारी गुनाह पे फौरन अजाब नाजिल नहीं किया बल्कि फुर्सत पे फुर्सत देता गया, शायद ये ज़िंदगी के किसी लम्हे में शायद तौबा कर ले, अस्तग़फ़ार कर ले, फौरन नहीं कहा कि नहीं इसने गुनाह की है फौरन भेज दो, देखें तो पहचाने तो मारफत की मंजिल क्या है, जैसे ही आपने नेकी की सवाब फौरन दे दिया, नेकी का सवाब फौरन, मगर जैसे ही गुनाह कर ली तो कुदरत ने रोक दिया, नहीं इसे मोहलत दे दो, इसे गुंजाइश दे दो, यह उसके रहमो करम का तकाजा है, और इसके रहमो करम का तकाजा जब आया तो आज सिर्फ हम ये कह सकते हैं नहीं हमारा रब नहीं, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो आलमीन का रब है, कहाँ कहा गया रब्बुल मोमिनीन, कहाँ कहा गया रब्बुल मुस्लिमीन कि मुसलमानों का रब या मोमिनीन का रब, ये नहीं कहा गया, बल्कि हुक्म आलमीन का रब, इसीलिए
उसने जब अपने हुक्म को जाहिर किया तो सूरज की रोशनी जब फैली तो ऐसा नहीं हुआ कि वो सिर्फ मोमिनीन के घरों तक आई हो, काफिरों के घर तक ना पहुंची हो। जैसे अभी देखें बारान रहमत का नुजूल हुआ तो ऐसा नहीं हुआ कि बारिश के कतरे सिर्फ वहां पे गिरेंगे जहां पे सजदा हो रहा हो, जहां पे तस्बीह हो रही हो। नहीं, जब बारिश होगी तो जितने बंदे हैं उसके सब जहां पहुंचेगी। हवा जब चलेगी तो तमाम बंदों तक पहुंचेगी। हवा इफ्तराक नहीं करेगी कि ये मोमिन है ये काफिर है। पानी नाजिल हुआ तो यहां भी फर्क नहीं आया, सूरज की रोशनी भी आई तो फर्क नहीं किया। कुदरत अपनी नेमतों को तमाम लोगों को दे के देख रही थी कि शायद सोया हुआ जमीर कभी जाग जाए। मतलब मिलकर सलवार पढ़ा कभी जाग जाए। कुदरत ये बताना चाह रही है और जो हकीकी तरीके से उसकी मारफत के वारिस थे वो किस कमाल के थे। देखिए जो जुमला है खुद मोमिनीन के लिए कि आखिरी जमाने में इस दुआ को ज्यादा, अल्लाहुम्मा अर्रिफनी नफसक फइन्नका इन लम तो अर्रिफनी नफसक लम आरिफ रसूलक। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी रसूलक फइन्नका इन लम तो अर्रिफनी रसूलक लम आरिफ हुज्जतक। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी हुज्जतक फइन्नका इन लम तो अर्रिफनी हुज्जतक ज़ललतु अन दीनी। परवरदगार अपने नफ्स की मारफत करा। पूरी तवज्जो सिर्फ इस दुआ के बारे में गौर करें, सारा नतीजा हासिल होगा। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी नफ्सक, परवरदगार मुझे अपने नफ्स की मारफत करा। वइन लम तुअर्रिफनी नफ्सक, परवरदगार अगर अपने नफ्स की मारफत नहीं कराई, लम आरिफ रसूलक मैं तेरे रसूल को नहीं पहचान सकता, मैं तेरे रसूल को नहीं पहचान सकता। फिर उसके बाद दुआ का जुमला आगे बढ़ा, अल्लाहुम्मा अर्रिफनी रसूलक, ए मेरे माबूद मुझे अपने रसूल की मारफत अता कर दे। क्योंकि अगर तेरे रसूल वइन लम तुअर्रिफनी रसूलक लम आरिफ हुज्जतक, अगर तेरे रसूल की मारफत न मिली तो तेरी हुज्जत की मारफत, तेरी हुज्जत की मारफत नहीं मिल सकती। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी हुज्जतक, ए मेरे माबूद मुझे अपने हुज्जत की मारफत अता कर दे। फइन लम तुअर्रिफनी हुज्जतक, अगर अपनी हुज्जत की मारफत न कराई, जलल तो अन दीनी मैं अपने दीन में गुमराह हो जाऊंगा। तो पता चला आबरू शरीयत का नाम, वकार दीन का नाम, कमाल तौहीद का नाम इमाम जमाना की मारफत। क्योंकि अगर इमाम की मारफत नहीं, इमाम की मारफत नहीं तो कुछ भी नहीं। वक्त के इमाम की मारफत। और इसीलिए इरशाद हुआ मन माता वलम यारिफ इमाम जमान ही माता मीततल जाहिलिया फाइन लम तारिफ ने हुज्जतक जलल तो अंदीनी। जो मर जाए और अपने इमाम के अपने वक्त के इमाम की मारफत न रखता हो उसकी मौत कुफ्र की मौत, जहालत की मौत। अब ये देखते जाएं जहां जहां भी आवाज जा रही है पूरी तवज्जो के साथ, हम फख्र से कह सकते हैं कि हमारे पास मारफत इमाम है। और अगर इसमें कमी हो ये अलग मसला, भाई जिस कमाल पे मारफत होना चाहिए वहां तक तो है, जहां जहां आवाज जा रही है उसमें आप देखते जाएं कि हमारे ऊपर तनकीद तो बहुत होती रही कि ये मकतबे जाफरी इनके वहां अमाल व अकीदे अजीब हैं, मगर ये हदीस जिस हदीस पे आलम इस्लाम मुत्तफक है उस हदीस में देखें
जिस हदीस में ये कहा गया कि जो अपने इमाम की मार्फत के बगैर मर जाए उसकी मौत कुफ्र की मौत। और यही वो मौजू था कि जब हमने इस्लाम के बड़ों बड़ों को देखा कि वो पैगंबर इस्लाम के जनाजे को छोड़कर, पूरी तवज्जो, पैगंबर के जनाजे को छोड़कर चले गए थे। पैगंबर के जनाजे को जब छोड़ के गए तो इश्काल जब होने लगा कि आखिर आप कैसे थे जो पैगंबर के जनाजे को छोड़ के चले गए, गैर भी आ जाते हैं, आपके तो वो नबी थे, इनको छोड़ के गए। तो फौरन जवाब मिला, अरे क्या आपने वो हदीस नहीं सुनी थी? कहा कौन सी हदीस? कहा पैगंबर की हदीस थी, जो मर जाए और अपने वक्त के इमाम की मार्फत न रखता हो उसकी मौत कुफ्र की मौत। इसीलिए हम लोग चले गए थे क्योंकि पैगंबर दुनिया से जा चुके थे। हम गए थे ताकि किसी को इमाम बना दें, किसी को पैगंबर का जानशीन बना दें, ताकि इस दरमियान अगर कोई मुसलमान मर जाए तो उसकी मौत कुफ्र की मौत न हो, वो जानता हो कि यही है, इनकी मार्फत लेके जाए। अब आप देखें जो उन्होंने कहा उस पे हमें बहस नहीं है, मगर आज जब मुसलमानों की आबादी 1 अरब से ज्यादा हो चुकी है और सारी दुनिया में, पूरी तवज्जो, एक एक लफ्ज पे, सारी दुनिया में मुसलमान फैल चुके हैं, और जिस हदीस को इन्होंने सरमाया बनाया था अपना कि इमाम के मार्फत के बगैर जो मरेगा उसकी मौत कुफ्र की मौत, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तो इमाम है जिसकी मार्फत हम रखते हैं। दुनिया वाले भाई, दुनिया वाले तो बताएं कि इस वक्त उनका इमाम कौन है? या आप सबको हक है, सब पूछ सकते हैं कि हम पे तो बड़ी तनकीद होती थी, ये दुनिया वाले मिलके बता दें, मिलके बता दें कि इस वक्त उनका इमाम है कौन। अच्छा, जब इमाम के बारे में नहीं बता पा रहे हैं तो हदीस का जुमला क्या था? मन माता वलम यारिफ इमाम जमानी माता मीततल जाहिलिया, उसकी मौत कुफ्र की मौत। या तो आप इमाम मुअय्यन करिए, और या तो ये कहिए जितने भी मर रहे हैं, भाई जितने भी मर रहे हैं, या तो इमाम बनाइए, या तो इमाम का तायुन हो। और जब इमाम का तायुन नहीं, क्योंकि पैगंबर की हदीस है, किसी खतीब की खिताबत नहीं है, जब पैगंबर ने कहा बगैर मार्फत इमाम, और सिर्फ इमाम का होता इमामा जमाने ही, अपने जमाने के इमाम की मार्फत, तो हमें आलम इस्लाम बताए तो सही, ये बड़ी बड़ी हुकूमतों वाले यही बता दे, किसी को बना दे। अजीब चीज है, अभी 3-4 साल पहले इमाम तो न बना सके, खलीफा बनाया था, एक खलीफा बनाया और उसका नाम भी अजीब नाम रखा। हमने क्या देखा कि यह नाम से भी असर आ जाता है, नाम से भी असर आ जाता है। अब बार बार उनको ढूंढा जा रहा है, भाई ढूंढा किसे जाता है, ढूंढा किसे जाता है? भाई एक तरफ तो आप लश्कर बना रहे हैं, मीरे लश्कर सामने रहता है, यहाँ ढूंढा जा रहा है, ढूंढा जा रहा है हमेशा, कुछ असर, कुछ तब्दीली लाइए। कहाँ गया वो दावा जो मार्फत के बारे में था और हमारे बारे में ये चीज पेश की जा रही थी? आज हम आपसे सवाली हैं, आज हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आपका इमाम है कौन, क्योंकि आप तो हम पे तो बहुत कहते हैं कि आपका अगर है तो आता क्यों नहीं, इतने ज़्यादा जुल्म सितम है, कब तक आएंगे, वो कब तक आएंगे? वो जानते हैं कि जब सर से पानी ऊपर होगा तब पानी पे मुसल्ला बिछेगा। बता सलवात पढ़े आप सर, जब देखते जा रहे हैं, उन्होंने भी मोहलत दे रखी है,
और ये बड़ी बड़ी ताकतें जो सब के सब सिमट के आई जा रही हैं एक मुल्क के लिए, वो सारी ताकत लगा रहे हैं। अजीजों, दोस्तों, बुजुर्गों, आप जितना नाश करें कम है कि हम हुसैनी हैं। जितना नाश करें, 1400 साल पहले की तारीख की बात नहीं हो रही है, दौरे हाजिर में अपनी इज्जत देखिए, इस वक्त तो अपना वकार को देखिए कि दुनिया वाले कहां पे खड़े हैं। सारी दौलत लेकर हमसे आबादी में भी ज्यादा, हमसे पैसे में भी ज्यादा, मगर हम ये देखते हैं जैसे ही अमेरिका से कोई हुक्म पास हुआ, उसने जिससे कहा इससे दोस्ती कर लो, चाहे वो जितना बड़ा दुश्मन हो इस्लाम का, ये सब के सब उसकी आगोश में जाके बैठ गए। उसने जिससे कहा कि तुम दूरी अख्तियार कर लो, चाहे जितना बड़ा वो इस्लाम का दोस्त हो, उससे तुम दूर होते चले गए और सब कुछ अपना देते भी जा रहे हो, वो कुछ समझता भी नहीं। इतने ममालिक में सिर्फ एक मुल्क को देखा जो उनकी आंखों में आंखें डालकर उसी अंदाज में बातें कर रहा है। ना एटम बम का डर, ना क्रूज मिसाइल का डर, ना आवाज जैसे प्लेन का डर, असलहों से वो डरे जिसका कोई वारिस ना हो। असलहों से वो डरे, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वारिस है, हम जानते हैं और यकीन है कि हमारा वारिस मदद कर रहा है। क्या अभी आपने नहीं देखा, दो या तीन साल पहले की बात है, सब ने देखा कि सारी दुनिया ने मिलकर, एक दो मुल्क का हम नाम नहीं ले सकते, सिर्फ तुर्की या सऊदी अरब ने किया ऐसा, सारी दुनियाएं इस्तकबार ने मिलकर यह आईएसआईएस को बनाया था। कैसे कैसे असलहे उनके पास, जहां मुस्तकिल मुल्कों के पास न हो, ऐसे ऐसे असलहे दिए गए उनको। और फिर उसके बाद उनकी ट्रेनिंग ऐसी कि जो आम फौज को ना मिलती हो, इतनी खतरनाक ट्रेनिंग, ये कहां इनको सिखाया गया था। और फिर उसके बाद पूरी तवज्जो, इसके बाद ये इराक में आए, सीरिया में फैले हुए थे, इराक में आए। इराक में आने के बाद इनकी मजबूती ये थी कि इराक की फौज उनके सामने कुछ देर भी ना रुक सकी, ये उसको पार करते हुए आने लगे। 2700 शिया जवान जो ट्रेनिंग लेने के गए हुए थे, इन्होंने पकड़ा, फौरन जबा कर दिया गया। पता करते जा रहे थे कौन है अली के चाहने वाले, और इनका लश्कर बढ़ता ही जा रहा था। पूरी दुनिया पे खतरा था कि बस इराक गया, और जैसे ही ये वहां पे पहुंचे इराक में, तो आने के बाद बगदाद की हदों से जब करीब होने लगे, तो इन्होंने करबला और नजफ को देख के मुखातब किया, कहा करबला और नजफ, मैं जुमला एहतियात से कह रहा हूं, सिर्फ यहां पर मिंबर से, वहां शहर करबला मुराद नहीं थे ना शहर नजफ, वहां पर मुराद वो हस्तियां, कहने लगे बस हम आ चुके हैं और वे खत्म कर देंगे। ऐसे आलम में अजीजों, दोस्तों, आप देखें इमाम की मदद कैसे होती है। जब उनके जुल्म को देख के दुनिया लर्जा बरंदाम थी, और खुद अमरीकी सदर कह रहा था कि इनको खत्म होने में कम अज कम 10 साल लगेंगे, ऐसे आलम में जब उसने ये कहा, नजफ की गली के छोटे से मकान में रहने वाला जवान नहीं ज़ईफ, मगर इश्क़े हुसैन में जवान, उसने फतवा दिया, जवानों उठो। अजीजों, आप बताएं, पढ़ा लिखा मजमा फौजियों के मुकाबले में ट्रेनिंग की जरूरत होती है, असलहे की जरूरत होती है, वहां बाकायदा सीखे सिखाए लोग, मगर इधर आगा सिस्तानी ने फतवा दे दिया, इराकियों उठो।
मोमिनीन उठो, इस इत्मीनान के साथ इधर ये जुमला कहा, शायद उधर से आवाज आई हो, सिस्तानी फतवा देना तुम्हारा काम, मदद करना। मिलके बाबा से बोला नारे सलवात, देखते जाएं कि किस तरीके से हमारा इमाम मदद कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम जिसको मान रहे हैं वो तो हर गांव पे हमारी मुश्किल कुशाई कर रहा है। आलम इस्लाम तुम बता दो, ये सवाल हमेशा के लिए अब हो गया कि कहाँ है, कौन है आपका, किसी एक का नाम बता दीजिए, वरना फिर वो हदीस के तेवर क्योंकि बहुत तल्ख हैं, बहुत सख्त कैफियत है। माता मीततल जाहिलिया, फिर कुफ्र की मौत। अब कमाल की बात ये है कि हमने मारफत को उसूल बनाया, मारफत को उसूल बनाया और उस पर आगे बढ़ते रहे। हमने अपनी जिंदगी को उनकी नमाजों को देख के बदला, हमने उनकी सखावतों को देख के अपने अंदर तब्दीलियां पैदा की, हमने अपने उनकी शुजातों से शुजात का दर्स लिया। वहां कोई किरदार तो ऐसा पेश किया जाए, कोई किरदार तो ऐसा पेश किया जाए कि जो दुनिया वालों के मुकाबले में हम रख सके। मगर देखते हैं कि दुनिया वालों ने हमेशा इस्लाम का मजाक जब उड़ाया, हमारी किताबों के जरिए नहीं, हमारी किताबों से दलील नहीं ली। अब चाहे जिस मुल्क में हम रह रहे हैं उसमें किसी रहने वाले ने रंगीला रसूल लिख दी हो, चाहे लंदन में किसी बैठने वाले ने नौज़बिल्ला शैतानी आयात लिखी हो, मगर उसके बाद ये देखें कि उस इन्नत दीन आई आपके अजहान आलिया में रहे, इस्लाम दीन है अल्लाह के नसीब। आप ये देखें कि जब उसने भी लिखा तो आलम इस्लाम में सन्नाटा, हम पे बार हाँ कहा जाता रहा। इनकी मजलिसों में सिर्फ हुसैन हुसैन होता है, अली अली होता है, पैगंबर का तस्करा। आज ही इत्तेफाक से एक मैसेज पढ़ रहे थे, उसमें लिखा जाता कि बार बार इनके वहां प्रोग्राम होते रहते हैं, पैगंबर के बारे में तो इनके वहां कहा नहीं जाता। इनकी मजलिसों को देख लीजिए, जो इस्लाम लाया ये सिर्फ हुसैन हुसैन का तस्करा करते रहते हैं। जब उसने सलमान रुश्दी ने, पूरी तवज्जो, जब सलमान रुश्दी ने किताब लिखी पैगंबर के खिलाफ, तो जो सब के सब पैगंबर वाले थे कहा गए थे भाई, जब कहा करते थे वो पैगंबर वाले। मगर आप याद रखें, जो जिसका होता है, जो जिसका होता है मुश्किल में वही साथ देता है, मुश्किल में वही साथ देता है। जब दुनिया में हर तरफ सन्नाटा था, जामे अजहर से लेके नदवा तक जब कोई ना उठा, अब वो उठा जो पैगंबर वाला था, फौरन फतवा दिया, फतवा दिया कि मुर्तिद है, मुर्तिद की सजा मौत। इस्लाम को पहचाने, इस्लाम किसे कहते हैं, ये नहीं कि जो चीज आलम में नजर आ जाए। अब ऐसे आलम में सिर्फ, अब यहां तक जब बात आ गई तो एक लतीफ सी चीज है इसमें नया। अच्छा, जब फतवा दिया, इमाम खुमैनी कहाँ पे थे, सब जानते हैं कि इमाम खुमैनी ईरान में, जिसकी मौत का फतवा दिया गया वो कहाँ पर, लंदन में। वो लंदन में बैठा है, उसकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई, उसकी जिस गली में रह रहा था उसमें सब किसी को आने जाने नहीं दिया जा रहा है, इतनी टाइट सिक्योरिटी कर दी गई। फतवा देने वाला ईरान में, भाई अगर सदर ईरान भी कुछ कहता तो उसका हुक्म वहीं तक चलता जहां तक ईरान की हद है, जहां तक ईरान की हद है। लेकिन इमाम खुमैनी ने यह कहा, वो डर रहा है लंदन में, अमरीका गया,
जब अमेरिका सदर अमेरिका से मिल के आ गया तब दुनिया वालों ने जाना कि वो अमेरिका गया था। अमेरिका में भी टाइट सिक्योरिटी, तमाम जगहों पे खुफिया मुलाकातें। भाई तू पूरी दुनिया में क्यों डर रहा है? ईरान में आके डरे तो समझ में आए कि ईरान भाई इनका मुल्क है। तो पूरी दुनिया में तो चलने में क्यों डर रहा है? ये तेरा डरना बताता है कि जिसने फतवा दिया है उसका अख्तियार ईरान में नहीं सारे जमाने पर। एक मतलब मिलकर सलवात पढ़ें आपस में। अच्छा एक चीज और इसी से मिल जाएगी क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह आज़ादार हैं, यहाँ से एक दलील भी मिल जाएगी। जब इमाम खुमैनी का इंतकाल हो गया तो अब तो जिसने फतवा दिया था वो चला गया, तब डरने की क्या जरूरत थी? अब डरने की क्या जरूरत थी? जिसने फतवा दिया वो अब ना रहा, अब क्यों डर रहा है? उनके जाने के बाद भी तेरा डरना बताता है कि तेरी निगाहों में खुमैनी जिंदा है, तेरी निगाहों में अफकारे खुमैनी जिंदा है। अब समझे आप जो हदीस मन माता अला हुब्बे आले मोहम्मदीन, माता शहीदा जो आले मोहम्मद की मोहब्बत पे चला जाए वो शहीद जाता है, क्योंकि शहीद की मार्फत ये होती है दुनिया से चला जाएगा कमालात जिंदा रहेंगे, हैबत जिंदा रहेगी, इज्जत जिंदा रहेगी, शहामत जिंदा। दीन, लेकिन ये दीन का काफिला जब आगे बढ़ने लगा, आमाल की मंजिल पे जब बात आई, तो जब आमाल की मंजिल पे बात आई तो आगे हुक्म हुआ अस्सलातो उमुद्दीन, नमाज दीन का सुतून, नमाज दीन का सुतून, इबादत की मंजिल है। और नमाज के बारे में ऐलान किया जा रहा है कि दीन का सुतून अगर है तो नमाज सुतून, आप बेहतर तरीके से जानते हैं खंबा। अब ये है और इसके ऊपर इमारत, अगर इसे हटा लिया गया, अगर इसे हटा लिया गया तो अब छत नहीं रुकने वाली। दलील देता चलूं इमाम के जुमले से, क्योंकि आज जिस इमाम की तारीख शहादत, जब उनका सफ़र, क्योंकि चाहता हूँ वो जिक्र भी हो, मफहूम भी अता होता जाए इस आयत के ज़ैल में, उन्होंने बता दिया कि दुनिया वालों देखो जैसे ही निशापुर से मर्व से गुज़र हो रहा है, आठवें इमाम अलैहिस्सलाम का गुज़र, ऐसे आलम में चाहने वालों ने, महिबों ने, यानी हादिस ने, सब ने इमाम को घेर लिया, सब महमिल के चारों तरफ हैं, आठवें इमाम का नूरानी सफ़र है, आगे बढ़ते जाए। जब इन्होंने घेर लिया और सबकी आवाज़ आने लगी, ए दीन इस्लाम के वारिस, ए फर्जंद रसूलल्लाह, ए हुज्जत इलाही, कुछ बयान फरमा दीजिए। जब हर तरफ से इसरार होने लगा, इमाम ने अपने चेहरे अकदस को महमिल से निकाला, पर्दा हटा, पर्दा हटने के बाद वो नूर साते हुआ जिसकी ज़ारत का आफ्ताब मुंतजर था, ऐसे आलम में जलवा गर्व साहब वमा चंतको अनिल हवा का वारिस अब बोलने लगा। अब इमाम बोलने लगे जुमला का, ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी फमन दखला हिस्नी आमीन आमीन अजाबी, ला इलाहा इल्लल्लाह। और सिर्फ ऐसे ही नहीं कहा, मेरे वालिद ने अपने वालिद से, उन्होंने अली मुर्तज़ा ने पैगंबर इस्लाम ने अमीन वही जिब्राइल ने खुदावंद आलम का पैगाम पहुंचाया है, ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा किला है, फमन दखला हिस्नी अमीन अमीन अजाबी, जो मेरे किले में दाखिल हो गया मेरे अजाब से बच गया। ये कह के पूरी तवज्जो
ये कह के इमाम आगे बढ़े। आगे बढ़ने के बाद कुछ देर के बाद फिर अपने सर को महमिल से निकाला और उसकी बुनियाद बता दी, वलाकिन बशरूत हा, लेकिन शर्त के साथ, अनाम इन शुरूत हा, मैं उसकी शर्त हूं तो कहने दीजिए कलमा पढ़ना अलग है आबरूए कलमा से मोहब्बत। मिलकर सलवात पढ़ें आपस में। बता रहे हैं कि देखो आना मिन शुरूतहा, मैं उस शर्त में से हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह की मंजिलत है मगर पहचानो कलमे की आबरू हम हैं, शरीयत की आबरू हम हैं, हम ही ने दीन को कमाल तक पहुंचाया है। और आप ये देखें तो सही कि उस सफ़र का कितना मशहूर वाक़या कि एक मर्द मोमिन पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु को ख्वाब में देखता है, और ख्वाब में देखता है तो क्या देखता है कि उस मस्जिद में, जिस मस्जिद में हुज्जाज कराम सफ़र करके जब आते हैं तो उस मस्जिद में रुकते हैं, देखा उसी मस्जिद में सैयदुल मुरसलीन तशरीफ़ फरमाए। ख्वाब की कैफियत सैयदुल मुरसलीन तशरीफ़ फरमाए, कहने लगा कि हम उस वक्त आगे गए, सलाम किया और सलाम करने के बाद जवाब सलाम मिला तो हमने कुछ चाहा तो सैयदुल मुरसलीन ने एक मुट्ठी खुरमा हमें दिया, कि जब खुरमा दिया ख्वाब में तो हमने लिया तो उसको शुमार किया तो 18 थे। पूरी तवज्जो, मशहूर वाक्य आप सुनते आए हैं, वो 18 थे। कहीं इत्तफाक़ से कुछ दिनों के बाद ही 8 इमाम हज़रत अली अपने मुसर रज़ा का सफ़र हुआ। कहें जब उनका सफ़र हुआ तो इत्तफाक़ ये कि हम क्या देख रहे हैं कि उसी मस्जिद में इमाम बैठे हैं और उसी जगह बैठे हैं जहाँ पे पैगंबर इस्लाम तशरीफ़ फरमा थे, और उनके सामने उसी तरीके से तबक का खुरमा रखा हुआ है। हम पहुँचे, हाथ फैलाया, मौला ने हमको एक टिक खुरमा दे दिया। जब खुरमा दिया तो हमने जब शुमार किया तो 18 ही निकले, जितने पैगंबर ने दिए थे उतने ही निकले। तो फौरन मैंने कहा कि फ़र्जंदे रसूल अगर कुछ ज़्यादा हो जाता, जैसे ही ये कहा आवाज़ आई, अगर तुझे ख्वाब में मेरे जद ने ज़्यादा दिया होता। आप देखें इमाम उसे कहते हैं जिसका अमल नबूवत के ख्वाब से मिल रहा हो, ख्वाब से, जिंदगी की बात नहीं हो रही है, जागने की बात नहीं हो रही है, ख्वाब में भी, ख्वाब में भी जो अपने जद के दिए हुए खुरमों से ज़्यादा न दे, इतना ज़्यादा तकद्दुस नबूवत का ख्याल हो, उसे कहते हैं इमामत। बात अब आ रही है, उसे कहते हैं इमामत। और इमामत बचपने के आलम में, बचपने के आलम में। और एक दिन इसरार कर रही है इमामत, किससे? नबूवत से। नाना आज यहाँ के लोगों के पास सवारियाँ हैं, सब बच्चे यहाँ पे सवार होंगे, उनके पास सवारियाँ हैं। अजमत पहचाने आज़ादारों कि हम जिस हुसैन के मातमदार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी क्या अजमत है, उनका क्या मकाम है। और जैसे कोई बात नहीं बेटा, लिबास के मंजिल तो आपने देख ली थी कि किस तरीके से रिजवान खुल्द को आना पड़ा, मगर उससे बड़ी मंजिल जो है वो ये है कि पैगंबर इस्लाम रहमतुल आलमीन वो खुद सवारी बन रहे हैं। आप ऐसे यहाँ जितने भी लोग हैं, आप इंसाफ से बताएंगे इसमें से अगर कोई साहिब ओहदा व मनसब बन जाए, या खुद हमारे सिंफ ले लीजिए, अगर आप आलिम बन जाए, साहिब अमामा हों, साहिब दस्तारो कबा हों, और ऐसे आलम में अगर घर के छोटे बच्चे आपसे ज़िद करने लगें तो क्या आप इसी लिबास में अपने बच्चों को कंधे पर डाल के टहलेंगे?
फौरन देखने वाला भी कहेगा कि ये चीज़ बेहतर नहीं लगी, लेकिन नबुवत की निगाहें देख रही थी कि ये कौन है। और ऐसे आलम में जैसे ही कहा, पैगंबर ने सवार किया, और जब सवार किया मदीने की गली में, पूरी तवज्जो, मदीने के गली में जैसे ही पैगंबर लेके चले, सामने से एक आवाज़ आई, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी सवारी, माशाल्लाह, कितनी अच्छी सवारी। जैसे ही उसने ये कहा कितनी अच्छी सवारी, पैगंबर से बर्दाश्त ना हो सका, अब हमें सलवात का पूरा सलीका मिल गया, सलवात का पूरा तरीका मिल गया, क्योंकि उसने जो तारीफ की थी सिर्फ पैगंबर की थी, कितनी अच्छी सवारी, यानी उसने कहा था अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद, मगर जैसे ही ये कहा उसने कितनी अच्छी सवारी, पैगंबर ने, साहिब सलवात ने सलवात को मुकम्मल कर दिया। ये न कहो कितनी अच्छी सवारी, ये देखो सवार कितने अच्छे। अब ये पूरा मिल गया हमें सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। क्योंकि यहां पे अब खुद वो फरमाए, देखो सवार कितने अच्छे हैं, और वो सवार भी कैसे, दोनों इमाम फौरन, उन्होंने क्या किया, जुल्फ नबुवत को पकड़ लिया। अब कोई गिनने वाला तो था नहीं, वरना आप यकीन मानिए, यकीन के साथ कह रहा हूँ कि जो जुल्फ रिसालत की तकसीम हुई थी वो भी मुंह मुबारक बराबर बराबर आए होंगे। ऐसा भी नहीं हो सकता कि एक तरफ ज़्यादा गया एक तरफ कम। अच्छा, जब इन्होंने ले लिया फिर उसके बाद कैफियत अजब बदली हुई है। जा रहे हैं कहीं भी, नाना अब इस तरफ सवारी, अब इस तरफ। आप ये बताएं, नबी उसे कहते हैं जो जिधर जिधर चले इस्लाम उधर उधर चले। अब मंजिलत पहचाने, मगर अख्तियार हुसैन देखे कि वो आप जिधर जिधर कह रहे हैं पैगंबर इस्लाम उधर उधर चल रहे हैं, इस कैफियत में अब एक शेर याद आ रहा है, जुल्फे नबी है हाथ में या दीन की अना, जुल्फे नबी है हाथ में या दीन के अना, चाहे जिधर भी मोड़े इन्हें अख्तियार है। अब ये चाहे जिधर भी मोड़ दें, आप उधर उधर जा रहे हैं, लेकिन इमाम हुसैन भी देखते जा रहे हैं कि हमारा नाना हमें कितना चाह रहा है। हर मंजिल में देखते जा रहे हैं, मिंबर पे खुतबा दे रहे थे, जैसे ही देखा कि हुसैन के पैर फंस जाएंगे, हुसैन गिर जाएंगे, खुतबे को छोड़ दिया, फौरन दौड़ के आए, अपने हुसैन को संभाल लिया। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हुसैन को रोने दिया गया, फौरन तड़प जाते थे, हुसैन का गिरिया नहीं देखा जाता था। आप इससे अंदाज़ा लगाएं, जिसने सिर्फ एक मर्तबा कह दिया और नबी सवारी बन गए हों, कि नहीं कहीं ऐसा ना हो कि मेरा हुसैन मुजमहिल हो जा, फौरन सवारी बन गए। जो भी कहते थे हुसैन, फौरन घर में, क्योंकि हुसैन ने कह दिया है। अब जब सैयदुल मुरसलीन कहते हो, ए आज़ादारो, ये गम के याम, ये अरबईन हुसैनी के दिन है, इस मर्तबा इस वबा ने, इस बला ने कैफियत अजीब कर रखी है, वरना हमारा शहर तो चहलुम के उनवान से बड़ा मारूफ था जमाने, चहलुम। मगर हाँ, खुद मादर हुसैन जानती हैं कि हमारी क्या कैफियत है। सब बेचैन है, फर्श अज़ा के लिए हमने पहले भी कहा था कि
ईद आई, ईद न मना सके कोई दर्द नहीं हुआ। बकरीद की खुशियां न मना पाए, सिर्फ बेचैनी ये थी कि हम फातिमा के लाल का मातम कर। हाँ आजादारों, आजादारों बड़ा ख्याल, बड़ा ख्याल है फातिमा जहरा को आठवें आम की मुसीबत के साथ, क्योंकि आज की शब उनकी शहादत की है। हमारा इमाम बहुत मजलूम इमाम, हमारा इमाम जिसे गुर्बत में मौत आई है, जिसकी ज़ारत के साथ लकब भी लगा दिया गया, अस्सलाम अलैकुम या गरीबल गुरबा। आज़ादारों वतन में मौत का आना अलग होता है, लेकिन परदेश की कैफियत अलग होती है जब कोई ना हो। मगर हाँ आज़ादारों, ऐसे आलम में भी मिलता है कि इमाम का जनाजा जो उठा वो शान से उठा, खुद मोजिज़े से नवे इमाम आ गए थे गुस्ल कफन देने के लिए। अबू सल्त से जब कहा गया अबू सल्त हरवी बाद, और फिर उसके बाद जब जाके देखा तो कफन पहनाया जा चुका है। मगर आज़ादारों हम जिसके सोगवार हैं, जिसके नाम पे सारे ज़माने में कितने लाख मीटर, हजार मीटर की बात नहीं हो रही है, जिसके नाम पे न जाने कितने लाख मीटर से सियाह परचम नस्ब कर दिए जाए, आज तक उसका जनाजा बेकफन हो। अजकुमल्लाह आज़ादारों, शहजादी तशरीफ़ फरमा है, शहजादी तशरीफ़ फरमा है। पहले ख़ास तरीके से, मगर क्योंकि आवाज़ दूर तक जा रही है किसी हवाले से, किसी ज़रिए से, सिर्फ इसलिए क्योंकि ख़ुद पढ़ा है, इसलिए पढ़ रहा हूँ कि एक मोमिना, क्योंकि इस वक्त जो लोग जिस तरीके से जुलूस किया करते थे नहीं कर पा रहे हैं, तो उनकी कैफियत का अंदाज़ा करिए। सिर्फ उनके सामने सिर्फ सवाल कर दीजिए तो आंखों से आंसू आने लगता है कि हम हर साल किस तरीके से चहलुम कर लेते थे। सिर्फ वो कैफियत, एक मरतबा क्या एक मोमिना जो हर साल अपने आका की आज़ादारी बड़ी शान से करती थी, मगर एक मरतबा कुछ हालात ऐसे हुए कि जब अपने आका की आज़ादारी उस तरीके से नहीं कर पा रही है, काफ़ी परेशान है, घबराई हुई है, बेचैन है, और यहाँ तक कि फलक पे माह मुहर्रम नमूदार हुआ, हिलाले माह मुहर्रम का नमूदार होना था, इसका दिल बेचैन होने लगा, अपने दर पे तड़प के आई, मगर दर पे जैसे ही आई तो क्या देखती है, कोई मुअज्जमा हैं जो आ रही हैं। मुअज्जमा आई और एक जुमला कहा, ए मोमिना तू हुसैन की आज़ादारी के लिए बहुत बेचैन है, मैं आ गई हूँ तेरा साथ देने के लिए। मैं तेरा साथ देने के लिए आ गई हूँ। हाँ आज़ादारों, मुअज्जमा आई मोमिना के साथ, फर्श ऐसा बिछाई, जितने भी आज़ादारी के लवाजमात हो सकते थे वो किया, और फिर उसके बाद मोमिनात वक्त पे आई, मजलिस हुई, मजलिस हो रही है, ये मुअज्जमा आज़ादारों की खिदमत में लगी हुई है कि हुसैन के आज़ादारों को कोई तकलीफ ना पहुँचे, ये खिदमत में लगी हुई है। मजलिस हो गई, तमाम चले गए आज़ादार, ये फर्श ऐसा पे बैठी हुई हैं, रोती जा रही हैं, यहाँ तक कि दूसरी मजलिस हुई, यही कैफियत। मगर जैसे जैसे मुहर्रम की तारीख गुजरती जा रही है, मुअज्जमा का दर्द बढ़ता जा रहा है, मुअज्जमा का दर्द बढ़ता जा रहा है, यहाँ तक कि सातवीं मुहर्रम आई, सातवीं मुहर्रम का आना था जैसे ही पढ़ा गया, आज से हुसैन के खैमों में। अब दर्द और बढ़ गया, मुअज्जमा के आहो बका की कैफियत अलग, आठवीं मुहर्रम आई और दर्द, शबे आशूर आ गई,
शबे आशूर का आना था। अब मुअज्जमा के रंज व गम आहो बका की कैफियत अलग। यहाँ तक कि आशूर का दिन आया, मोमिनात आई, कयामत की मजलिस हुई, आहो बका हुआ, सब चली गई। मगर ये मुअज्जमा कभी उस गोशे में जाती है, कभी दूसरे गोशे में जाती है, कभी कहती वाह हुसैना, कभी कहती वाह बासा, कभी कहती वाह अकबरा। अजीब आलम में गिरिया कर रही है। यहाँ तक कि शाम गरीबा हुई, ये शाम गरीबा की भी मजलिस तमाम हुई। जब मोमिना चली गई, अब ये मुअज्जमा आई मोमिना के पास। ए मोमिना, अब इजाजत दे, मैं जा रही हूँ। जैसे ही मोमिना ने ये सुना, फौरन एक जुमला कहा, आप पहली मुहर्रम से आई हैं, आपने आज तक बड़ी जहमतें बर्दाश्त की हैं, आप जा रही हैं तो कुछ उजरत लेती जाइए। जैसे ही लफ्ज उजरत सुना, अब मुअज्जमा तड़प गई, करबला का रुख किया, ए हुसैन, ए हुसैन सुन रहे हो, ए हुसैन आज मुझे तुम पे रोने की उजरत दी जा रही है। जैसे ये जुमला सुना, मोमना तड़प गई, आप कौन हैं जो मेरे आका को इस तरीके से मुखातब कर रही हैं, आप किस तरीके से नाम ले रही। का ए मोमना, तो जिसकी सोगवार है, मैं उसी हुसैन गरीब की दुखिया माँ। अजुकुम अल्लाह, हाँ आजादारों शहजादी को पुरसा देने आए, पुरसा दे लीजिए, कुछ भरोसा नहीं जिंदगी का। खुदा आपने देखा भी इस मर्तबा किस तरीके से, कभी किसी की खबर आई, कभी कुछ देर गुजरी थी किसी की खबर आ गई, आज नजर नहीं आ रहे हैं चेहरे, बहुत से ऐसे चेहरे थे। इसलिए फुर्सत है आजादारो फातिमा जहरा, जहाँ जहाँ फर्श ऐसा बिछती है। एक मसायब हमने पढ़े थे, मगर रब देने के लिए पढ़ता चलूं, क्योंकि आप में से बहुत से मोमिन उस वक्त नहीं थे। अजादारों, एक बड़े जाकिर की पढ़ी हुई चीज़ पेश कर रहा हूं कि आयतुल्लाह सब्जवारी के बेटे हुसैन सब्जवारी ने बार बार, उन्होंने खुद कहा कि तीन मरतबा उन्होंने हमसे ताकीद की, हुसैन सब्जवारी ने खुद बता रहे हैं वो कि तीन मरतबा हुसैन सब्जवारी ने बताया। और हुसैन सब्जवारी आयतुल्लाह सब्जवारी के बेटे जो आयतुल्लाह खुई के बाद मर्जे तकलीद हुए थे, वो खुद कह रहे हैं कि एक मरतबा क्या हुआ, क्योंकि जालिम का ज़माना था, सद्दाम का ज़माना था, कहने वालिद मोहतरम ने कहा हुसैन करबला जाओ, हुसैन करबला जाओ, हरम को खाली कर लो, क्योंकि हमें इत्तला मिली है कि जालिम हरम पर हमला करने वाला है, जालिम हरम पर हमला करने वाला है, ज़ायरीन को निकाल लो, ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा खून बह जाए। ये करबला आए, करबला आने के बाद इनके साथ और लोग थे, फौरन ज़ायरीन को निकालना शुरू किया। और फिर उसके बाद ज़ायरीन को निकालते जाते हैं, दर को बंद करते जाते हैं, दर को बंद करते जाते हैं, तमाम ज़ायरीन निकलते रहे। जब सब निकल चुके तो आखिरी दर बचा, तो इन्होंने सिर्फ बंद करके सोचा कि जाओ हरम इमाम हुसैन के पास ज़ियारत करके दो रकत नमाज़ पढ़ लूँ, क्योंकि इस वक्त हरम खाली है, इस वक्त कोई नहीं है, सुकून की कैफियत है। कह रहे मैं अभी जाके वहाँ नमाज़ पढ़ के ज़ियारत के जुमले अदा कर रहा था, तब तक एक राकेट आया और राकेट फौरन गुंबद से टकरा के दूर जाके गिरा। जैसे ही दूर जाके गिरा, क्या मैं सिर्फ ज़ियारत कर रहा था, मैंने इसी असना में किसी के रोने की आवाज़ सुनी, मैंने इसी असना में किसी के रोने की आवाज़ सुनी। मैंने कहा कि आखिर मैं सारे हरम को बंद कर चुका हूँ, कोई भी नहीं था, और ऐसे आलम में हरम में कौन आ गया। कहने लगे जहाँ पे जनाबे अली अकबर की कब्र है, उसी गोशे पे जब गौर किया तो आवाज़ आ रही थी, परवरदगार मेरा हुसैन कब तक मजलूम। मेरा हुसैन कब तक मजलूम रहेगा। हाँ आजादारो, वो माँ बेचैन, वह माँ बेचैन। आप इंसाफ से बताएं, जब इस कैफियत में फातिमा आई हो तो करबला में क्या आलम हुआ होगा, जब असरे आशूर, जब असरे आशूर जलती जमीन पर नूर नजर गिरने वाला था, मीर अनीस ने
उसी बंद को, उसी कैफत को देख के ये बंद पेश किया। जंगल में गूंजी फातिमा जहरा की ये सदा, उम्मत ने मुझको लूट लिया वहा मुसीबत आ। हाय हाय ये जुल्म और दो आलम का महलका, ऐसे में कौन हक के रफा का करे अदा। 1900 हजार तने चाट चाट पर जैनब निकाल, हुसैन तड़प तक। फातिमा बेचैन हो चुकी है। अब मैं लाल को इस कैफियत में देखा है। अजादारो अभी शबीह जुलजना बरामद होगी, शबीह ताबूत। अजादारो जुलजना के बारे में बस मुख्तसर से चीज, जुलजना, जुलजना के बारे में तीन कैफियतें मिलती हैं कि जो बहुत काम आया है। वैसे तो हमेशा एक ये कि जब इमाम हुसैन आ रहे थे तो जुलजना खुद मंजिल हुसैन को जान गया, अब कदम आगे नहीं बढ़ाया। एक ये कैफियत, दूसरी कैफियत सुनेंगे आजादारों, दूसरी कैफियत ये है कि जब कड़ियल जवान ने अपने बाबा को पुकारा था और ऐसे आलम में ज़हीब बाप चला, आजादारों हुसैन ठोकरे खाते जाते थे, गिरते जाते थे, ऐसे आलम में जुलजना ने जब देखा तो जुलजना की आंखों से अश्क जारी हुए। आया मक्तल की तरफ गया, अब मक्तल की तरफ जाने के बाद आया, अपने आका की आस्तीन पकड़ी, आस्तीन पकड़ने के बाद वहां लेके गया जहां कड़ियल जवान अकबर तड़प रहा था। और आजादारों तीसरी कैफियत यह है कि जब मैदान करबला में जख्मों पे जख्म खा के फातिमा जहरा का लाल पुश्त जुलजना पे संभल न सका, जुलजना ने देखा अब मेरा आका संभल नहीं सकता, अपने पैरों को मोड़ा, इशारा किया, हुसैन आहिस्तगी से जमीन करबला पे आए। ए आजादारों इतने तीर लगे थे, जुलजना ने क्या करना शुरू किया, एक एक तीर निकालता था, रोता जाता था। इसी असना में कयामत हुई, जमीन को जलजला आया, फरात का पानी नैजो उछला, हुसैन का खून जमीन करबला पे बहा। जुलजला ने देखा मैं मदद नहीं कर सकता, अपनी पेशानी खून हुसैन में तर की, तर करने के बाद रोता हुआ पैगंबर गमे हुसैन बनकर खैमों की तरफ चला। सैदानियों ने समझा, हुसैन आ गए, आके देखा जीन खाली, मन का ढला हुआ। इसी असना में हुसैन के सीने पे सोने वाली आ गई, ए जुलजना क्या मेरा बाबा मारा गया। Amen.
परेशान। कभी जिंदा
सिला से नजर करती रही दर की तरह नजर आबिद मुज़्तर की तरह थी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह खास तौर से ऐसे समा सुना परिंदे जो चले घर की तरह थी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जाए न नजर सीनाए अकबर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जब हुए शाम परिंदे जो चले घर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जाए न नजर सीनाए अकबर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जब हुई शाम परिंदे जो चले घर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह होगी नजर गर्दन असगर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जब हुई शाम परिंदे जो समाप्त होना हजरत की तरह सुना जा रहा है सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जानिबे नजर है शह सफदर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह पूरी शाम परिंदे जो चले घर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह सरवर की तरफ है कभी खंजर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह जब हुई शाम परिंदे जो चले घर की तरह सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्तर की तरह का बहन देती थी नजर भाई
है कि हम शेर की चादर की तरह थी नजर भाई की हम शेर की चादर की तरह सजाद के बिस्तर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह जब भी शाम पर ये जो चले घर की तरह भी सकीना की नजर जंजीर कभी पाप के लंगर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह जब हुई शाम परिंदे जो चले घर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह जब आसीरा चले सबकी नजरें थी फकत उजड़े हुए घर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह जब हुई शाम परिंदे जो चले खास तौर से शेर समाज भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह कभी आगोश कभी कब्र सकीना पे नजर कभी आगोश कभी कब्र सकीना पे नजर बानो फिर देखती थी अपने मुकद्दर की तरह सकीना की नजर आखिरी शेर समाप्त करा सुना जाता शाम परिंदे जो चले घर की तरह की सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह है नजर लाश बिरादर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह जब हुई शाम परिंदे जो चले घर की तरह भी सकीना की नजर ज़ैनब मुज़्ज़र की तरह नजर लाश बिरादर की तरह भी
सर कम तर की तरह सकीना की नजर शाम की तरह सकीना की नजर तड़पते रहे से सालिम हराम के लिए हम तड़पते रहे से सालिम हराम के लिए हम तड़पते रहे से सालिम के हम मौला।
Hussein ka.
سلام ہے پشت شمشیر و خنجر السلام السلام ہے وارث ارث پیمبر السلام خوب تھا تیرا مقدر اے شہید شہید اولی حر دلاور السلام اس ضعیفی میں ہوئے تم آن کر شہ پر نثار اے حبیب ابن مظاہر شہ کے آور السلام ماں کی منت پوری کر دی ہو کے ماموں پر نثار راہیے خلد بری زینب کے دلبر السلام باندھ کے سہرا گئے میدان میں لڑنے کے لیے قاسم ناشاد شبر شبی کے گلے تر السلام چھد گئی مشک سکینہ آہ سکا اے حرم سونے والے نہر پہ شہ کے برادر السلام آب پیکا سے بجھائی دشت میں دو دن کی پیاس اے مجاہد کربلا کے ننھے اصغر السلام آپ بے پردہ ہوئی امت کا پردہ رکھ لیا زینب ناشاد مضطر شہ کی خواہر السلام جان تم نے حق پہ دی باطل کو پسپا کر دیا کربلا میں سونے والے اے
72 السلام السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم وعلی جدک وابیک السلام علیکم وعلی امک واخیک السلام علیکم جمیعا شہداء کربلا و اسراء کربلا و رحمت اللہ برکاتہ السلام علیکم یا غریب الغرباء السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا شمس السموس السلام علیکم یا انیس النفوس السلام علیکم یا ابو الحسن علی ابن الموسیٰ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الزمان علمان علمان السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم امام زماننا حاضر جل اللہ تعالی فرجک وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.